Good morning to all of you. Morning, sir. Good morning to all of you. We managed to lock kiya tha, ye kyun ho gaya? Anyway, there is some trouble. Okay. Konen aayi ki nahi aayi? Konen Qureshi? Has she come? हाँ सर, नो आ गई मैं. क्यों क्यों लेट आई? कल क्यों नहीं आई थी? कल क्यों नहीं आई थी? लॉक हो गई थी ना मीटिंग, तो कैसे आ गई? जोर से बोलो. लॉक करूंगा मैं 10:02 के बाद लॉक कर दिया करूंगा. तुमको रोज बोल रहा हूँ कि टाइम पे आओ. यू डोंट अंडरस्टैंड. चलो ओके. Now, एक बार आई थिंक मैं रिवाइज कर लेके इस डायग्राम को मिटाया नहीं था. मुझे डिराइव कर रहा था. इसमें मेन क्या था? एनीबडी कैन टेल मी व्हाट वी आर सपोज टू डिराइव? ये डेरिवेशन हमने क्यों किया था? एक्सप्रेशन फॉर सो टेंशन इन द स्ट्रिंग ऑफ कॉर्टिकल पेंडुलम. तो उसके लिए सबसे पहले अपना स्टैंडर्ड डायग्राम, ये बॉब, इसका ओन वेट, टेंशन, दो कंपोनेंट, टी कॉस थीटा, टी साइन थीटा. T cos theta balances weight, but T sin theta provides centripetal force. 1, 2. Okay, but T हमको चाहिए इसलिए divide नहीं करने का. पहले तो T cancel हो जाएगा. Squaring and adding 1 and 2. इसका square करो, फिर इसका square करो, फिर दोनों को add करो. तो T square cos square theta plus T square sin square theta equal इसका whole square plus इसका whole square. But we already know root of r, v equal root of rg tan theta. So v square will be rg tan theta. This v square I put it here. So it will become t square common liya yahan pe, cos square theta plus sin square theta. It will be mg ka square plus m v square ke badle rg tan theta upon r ka whole square. R cancel. Therefore t square equal to mg ka whole square plus mg tan theta ka whole square. Therefore t square equal to mg ka whole square into 1 plus tan theta ka square. Tan square theta means tan theta is r upon h, so r square upon h square. Therefore, t equal to mg into root of 1 plus r upon h, the whole square. Now, some other forms of tension ke formula. Ye learn by heart karna hai. Dusra, isko rewrite kiya maine. Kisko? Isko. Yahan se yahan. Mg square common liya. 1 plus tan square theta is sec square theta. So, taking roots on both sides, t equal to mg sec theta. Now, we know t sin theta provides centripetal force. Therefore, centripetal force is T sin theta. But centripetal force ka ek formula mv square by r. But v square ke badle again I can write rg tan theta. And centripetal force ke do teen formula for conical pendulum. T sin theta, mg tan theta, or ye to general formula hai centripetal force ka. That is mv square by r. Mv square by r. I hope that is clear to everyone. तो ये मैंने कल ही बता दिया था और अब मैं इसे मिटा ही देता हूं. अगर हम लोग बढ़ते हैं आगे, सभी लोग नोट्स बना रहे होंगे आई एम श्योर. आसिफ, आर यू देयर? यस सर. आप नोट्स वापस भेजो मेरे को आगे की जो बनाई है वो सब. आई वांट टू सी. यस सर. और कौन कौन बना रहा है प्रॉपरली? Anybody else who is making proper notes? Huh? Kon Bhargesh? Bhargesh tum bana rahe ho? Yes. Okay. Iske baad ek last derivation of this chapter, the part of this chapter, circular motion. Iske baad aur bhi derivation chapter thoda bada hai. Baki hai.
मुझे एक बात बताओ, सर्कुलर वर्टिकल सर्कुलर मोशन, मोशन इन वर्टिकल सर्कुलर मोशन, ये सेंटर, दिस इज लोअर मोस्ट पॉइंट, दिस इज अपर मोस्ट पॉइंट. एक चीज जो श्योर है, चाहे इधर हो चाहे उधर हो, ये लोअर पॉइंट, दिस इज लेट से एल, दिस इज एच. मुझे कोई बताएगा वेट ऑफ द बॉडी ऑलवेज बी लैक वेयर, चाहे यहाँ हो या यहाँ हो, वेट कहाँ एक्ट करेगा? सो डाउनवर्ड, वेट बी लैक वेयर, वर्टिकली डाउनवर्ड, वर्टिकली डाउनवर्ड. दैट्स वेरी गुड आंसर. mg टेंशन ऑलवेज क्या एक्ट करेगा? टेंशन वी लाइक वेयर इन व्हिच डायरेक्शन? अपवर्ड्स. नो नो दैट्स रॉन्ग. टुवर्ड्स द सेंटर अलोंग द रेडियस. सेंटर अलोंग द रेडियस एंड टुवर्ड्स द सेंटर. वर्टिकली अपवर्ड यहां पे सही बैठता है कौन? अफीफ. लेकिन यहां पे सही नहीं बैठेगा ना, अलोंग द रेडियस टुवर्ड्स द सेंटर. तो यहाँ पे TH. All right, this is what is the situation. अब हमें दुनिया को प्रूव करके दिखाना है. हमें दुनिया को क्या प्रूव करके दिखाना है पता है? हमको प्रूव करके दिखाना है कि whatever may be the situation, tension at lower minus tension at higher point equal to 6 times weight of the particle. Equal to 6 mg. यह हमें दुनिया को प्रूव करके दिखाना है. TL minus TH equal to 6 mg. Okay, I would like to ask a question to Aska. Aska, say yes first. Yes, sir. Aska, what is the velocity at the lowermost point for vertical circular motion? V ka formula kya tha? Samne aao screen mein, center mein khali tumhara sir dikhai de raha abhi. अरे देख के बोलो चलेगा, देख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. सर रूट 5 gr. दैट इज राइट. टॉप मोस्ट पॉइंट, टॉप मोस्ट पॉइंट. अरे वेलोसिटी हाईएस्ट पॉइंट. 3 रूट gr. रूट gr, 3 gr नहीं, रूट ऑफ gr. और आवाज इतनी धीमी क्यों आ रही है? आवाज जरा जोर से बोलो, माइक पास में लगे. ओके, अब यहाँ पे हमें प्रूव करना है वर्टिकल सर्कुलर मोशन, टेंशन एट लोअर मोस्ट पॉइंट माइनस टेंशन एट हायर पॉइंट इक्वल टू 6 टाइम्स द वेट. ये हमें दुनिया को प्रूव करके दिखाना है. भार्गव, क्वेश्चन क्या बोलो? या भार्गव, क्वेश्चन क्या है? अभी जो बोला टेंशन एट लोअर मोस्ट पॉइंट. हू विल टेल मी? यहाँ पे वेलोसिटी लेट अस से वी एल, और यहाँ पे वेलोसिटी लेट अस से वी एच. Please don't tell me to write here root of 5gr and here root of gr, because this can be root of 5gr से ज्यादा भी हो सकती है, क्योंकि कोई भी velocity हो सकती है. यहाँ पे ज्यादा होगी तो यहाँ पे root gr से ज्यादा होगी. We do not know root 5gr क्या मालूम है? Minimum velocity that should be there so that it completes one revolution. All right, तो मुझे बताओ at L who provides centripetal force? What force is providing centripetal force? Anybody? ये हमने डिस्कस किया हुआ है पहले. यू आर फ्री टू अनम्यूट. बोलो एनीवन. सर टेंशन. जोर से बोलना, आवाज क्यों धीमे आ रही है तुम लोगों की आज? एमजी एमजी. हाँ सर टेंशन. वो मतलब क्या लिखूं? टी इक्वल टू एमवी स्क्वायर बाय आर लिखूं? टेंशन माइनस वेट. दैट्स राइट, दैट्स राइट, बिकॉज दिस इज द फोर्स अलोंग द रेडियस टुवर्ड द सेंटर टीएल, और दिस इज द फोर्स अलोंग द रेडियस, तो टीएल माइनस एमजी.
PL minus M because net force along the radius towards the center is this minus this equal to M. Equation number one. Now, आपकी बात आसिफ नहीं बोलेगा, आसिफ नहीं बोलेगा. Let me ask. किसको पूछूं? वैष्णवी. What force will provide centripetal force at the top? वैष्णवी. Yes, sir. At top point कौन provide करेगा centripetal force? रितिका प्रसाद. यस सर. रितिका प्रसाद. यस सर. कल तुम आई थी या नहीं रितिका? नो सर. नहीं आई थी तो मैं ऐसे अलाउ नहीं करूंगा. ये क्या ये सराय नहीं है कि कभी भी आओ कभी भी जाओ? व्हाट वाज द रीजन? सॉरी क्या? आई वाज सर मैं बाहर थी. हाँ बोलो यहाँ पे क्या होगा. अच्छा अभी मैं इसको उष्णा को पूछना. Who provides centripetal force at top point? Sir, TH plus MG. What flow हो जा रही है? TH plus MG. That is very good answer. Equation number two. And basically I want to find PL minus TH. PL यहाँ पे, TH यहाँ पे. So I must do 1 minus 2. So what will I get? PL minus MG minus TH plus MG equal to MVL square by R minus MVH square by R. Yeh answer. Isko main kaise, this will be PL minus TH minus MG or it will be minus MG. It will become 2MG. Equation number three. Now, total energy at lower point equal to total energy at higher point. Total energy will be zero plus. Yahan pe. Anybody can tell me what will I write here? Anyone? Anyone? Kinetic energy plus potential energy. काइनेटिक एनर्जी एट हाईएस्ट प्लस पोटेंशियल एनर्जी एट हाईएस्ट पॉइंट. क्या लिखना यहाँ पे? एनीवन? सो एमजीएच. एमजीएच. एच के बदले क्या लिखूं? एच के बदले क्या लिखूं? सर टू आर. दैट्स द आंसर. बिकॉज़ यहाँ से यहाँ तक लाइक टू टाइम्स रेडियस है. सो देयरफॉर हाफ M VL square minus VH square equal to 2 MGR or therefore M into VL square minus VH square is 4 MGR. Equation 4. Substitute 4 and 3. And therefore TL minus TH equal to see, M into VL square minus 4 MGR. R cancel. There you are. There is the answer. Aur ek homework kar raha hai aapko. TL minus T midpoint equal to 3 mg. ये मैं चाहूंगा आप सभी लोग वर्क करेंगे. लेकिन मैं पहले कुछ फॉर्मूले पूछूंगा. फॉर्मूले पूछता हूं. What is the unit of angular velocity? Let me ask to Conan. Conan, angular velocity की यूनिट क्या होती है? फर्स्ट लेक्चर में किया था मैंने. यूनिट एंगुलर वेलोसिटी की. या व्हाट इज द यूनिट? रेडियंस पर सेकंड. दैट्स राइट. वेरी गुड. ओके एक बार फिर से रूलर मारता हूं.
हमें प्रूव करना है कि टेंशन एट लोअर मोस्ट पॉइंट माइनस टेंशन एट हाईएस्ट पॉइंट इज इक्वल टू mg इन वर्टिकल सर्कुलर मोशन. तो सबसे पहले डायग्राम एट लोअर पॉइंट TL माइनस mg प्रोवाइड सेंट्रीपिटल फोर्स. एट टॉप पॉइंट TH प्लस mg प्रोवाइड सेंट्रीपिटल फोर्स. 1 2 1 माइनस 2. तो दिस माइनस दिस इक्वल टू दिस माइनस दिस. So TL minus mg minus TH plus mg equal to m by r to VL square minus VH square. TL minus TH minus mg जो आता है उसको वहाँ ले गया. तो 2mg plus m by r VL square minus VH. Equation number 3. Now we know total energy at lower point equal to total energy at higher point. So potential energy is zero because यहाँ से h is zero यहाँ पे plus half m or plus half m VL square. ये total energy at lower point होगी. Half m v h square plus m g h. यहाँ से यहाँ तक की height कितनी है? 2 r. m g h is 2 r. तो half m v l square minus v h square equal to 2 m g r. Therefore m into v l square minus v h square is 4 m g r. Substitute 4 in 3. So we'll get t l minus t h equal to 2 m g plus. इसके बदले हम लोग लिखेंगे 4 m g r. तो r r gets cancelled. So t l minus t h equal to 4 m g plus 2 m g equal to 6 m g. And ये आपको होमवर्क लेना है कि TL माइनस T मिड पॉइंट इक्वल टू 3 mg. मतलब टेंशन एट लोअर मोस्ट पॉइंट माइनस टेंशन एट मिड पॉइंट. यहाँ पे मिड पॉइंट पे जो टेंशन है वो होगा 3 mg. खाली मिड पॉइंट की एक हिंट देता हूं मैं. हिंट यहाँ पे एनीबडी कैन टेल मी मिड पॉइंट पे टेंशन क्या होगा? डाउनवर्ड होगा कि अपवर्ड होगा टेंशन एट द मिड पॉइंट? Along the radius towards the center. That's right. Lovely answer. Lovely answer. And TM itself provides entry. The TM I got. TM equal to MVH square by MVM square by. Because this entire tension is providing centripetal force. ये खाली फर्क होगा यहाँ पे. And everybody will leave space and do this as homework. Do this as homework. ये हो गई बात. खलास. नाउ वी डू सेकंड पार्ट ऑफ दिस चैप्टर व्हिच इज बेस्ड ऑन एन वेरी इंपॉर्टेंट टर्म कॉल्ड मोमेंट ऑफ इनर्शिया. वेरी इंपॉर्टेंट टर्म कॉल्ड मोमेंट ऑफ इनर्शिया. मुझे दागी ना बता किसके बारे में पढ़ने वाली अभी. मोमेंट ऑफ इनर्शिया. जीतू. ओ जीतू, कौन सी टर्म की बात कर रहे हैं हम लोग? जीतू भाई, जीतू है कि नहीं? इज जीतू प्रेजेंट और एब्सेंट? प्लीज टेल मी. मैं मीटिंग लॉक कर देता हूं अभी. मैं एक्चुअली लेट हो गया. प्लीज सिक्योरिटी में जाने का ना पार्टिसिपेंट. नो सिक्योरिटी. किसमें जाना था बच्चे लोग? लॉक करने के लिए क्या करने का? लॉक मीटिंग. ओके लॉक्ड. ओके नाउ let us do the next part of this chapter, which is nothing but ये नहीं है ना? अजीतू, moment of inertia. We write it as mi. Mi board में भी allowed है. और I is the standard symbol for moment of inertia. जैसे मास के लिए m लिखते हैं वैसे मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए कैपिटल I कंपलसरी लिखना है और कोई दूसरा सिंबल नहीं है. ऑलराइट. तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आखिर होता क्या है? लेट अस अंडरस्टैंड आखिर होता क्या है. सबसे पहले इस पर्टिकुलर पार्ट में बॉडी विल ऑलवेज बी अ रिजिड बॉडी. आप बोलेंगे सर रिजिड क्यों? पहले रिजिड क्या होती है? रिजिड बॉडी इज अ बॉडी विच कैन नॉट बी डिफॉर्म्ड बाय एनी अमाउंट ऑफ फोर्स. कितना भी फोर्स लगा बॉडी टस से मस नहीं होगी. ऐसी बॉडी को बोलते हैं रिजिड बॉडी. राइट.
Now, suppose this is a rigid body. एक रिजिड बॉडी खतरनाक बॉडी है एंड लेट अस से दिस बॉडी इज रोटेटिंग रोटेटिंग अबाउट दिस एक्सिस ऑफ रोटेशन रोटेट कर रही है डम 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 पूरा फुल बॉडी रोटेट कर रही है मुझे इतना बड़ा बताओ कि अगर फुल बॉडी रोटेट कर रही है तो उसके अंदर के सारे पार्टिकल रोटेट कर रहे होंगे या नहीं बोलो बोलो सपोज पार्टिकल ये पार्टिकल है M2 ये पार्टिकल है M3 बोलो ऑल ऑफ यू एग्री ये भी रोटेट कर रहे होंगे लेट अस से दिस पार्टिकल और लास्ट पार्टिकल है MN अल्टीमेटली छोटे छोटे नन्हे मुन्ने पार्टिकल जब मिलते हैं तो एक बड़ी बॉडी तैयार होती है इसका उल्टा सोचेंगे तो बड़ी बॉडी कैन बी कंसिस्ट मे बी कंसिस्टिंग ऑफ स्मॉल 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 नन्हे मुन्ने क्या पार्टिकल First particle is at a distance r1 from the axis of rotation. Second particle is at a distance r2. This is at a distance of r3. This is at a distance of rn. All these distances are from where ohm mystery? r1, r2, r3. Kahan se hai ye distance from ohm mystery? Ohm mystery. Yes, sir. Ye distances kahan se hai? m1, m2, m3 ka r1, r2, r3, rn. Distance from which point? अरे यार देखो यार चलो देख लो बुक में देख लो ओके हु कैन टेल मी अदर स्टूडेंट एक्सिस ऑफ रोटेशन दैट इज राइट ऑल दिस डिस्टेंसेस आर फ्रॉम एक्सिस ऑफ रोटेशन तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है बोलो ना मोमेंट ऑफ इनर्शिया डिनोटेड बाय आई इज नथिंग बट m1 इनटू r1 स्क्वायर प्लस m2 इनटू r2 स्क्वायर प्लस M3 into R3 square plus dot A plus MN into RN square. Or style mein likha hai to sigma MR square or integration of DMR square. Aise bhi likh sakte hain. Sab kuch chalega. Integration DM hai kya? Ek chhota sa particle liya, little bit एक छोटा सा नन्ना सा पार्टिकल या डीएम एट ए डिस्टेंस आर तो व्हाट इज एम आई ऑफ दिस स्मॉल पार्टिकल डीएम इनटू आर स्क्वायर एंटायर बॉडी का इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन पता है ना आपको इंटीग्रेशन मीन समेशन सबका आ जाता है ये लिख सकते हैं लेकिन अभी डेफिनेशन जो बोलूंगा ना मैं दैट विल बी बेस्ड ऑन दिस पर्टिकुलर फॉर्मूला आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन ओनली वंस एंड देन आई एम गोइंग टू आस्क कोनन ध्यान से सुनना कोनन कुरेशी रिमेन अटेंटिव आई का मतलब मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ रिजिड बॉडी एंड मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑलवेज अबाउट सम एक्सिस ऑफ रोटेशन सो अबाउट अ गिवन एक्सिस ऑफ रोटेशन इज इक्वल टू यहां तक हो गया मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ रिजिड बॉडी About a given axis of rotation is equal to यहाँ तक बोलना है सिर्फ and that will be told to be Murtuja बोल So moment of inertia of a rigid body about a given axis of rotation is equal to okay अब आगे देखो मुझे बताओ ये सब क्या ही है इसको हम लोग क्या बोलते हैं इंग्लिश में प्लस साइन को क्या बोलते हैं सम बोलते हैं डिफरेंस बोलते हैं प्रोडक्ट बोलते हैं क्या बोलते हैं सम इज इक्वल टू सम ऑफ और ये दोनों क्वांटिटी के बीच में क्या साइन है ये क्या है बच्चों सम ऑफ एडिशन है सब्ट्रैक्शन है प्रोडक्ट है क्या है डिवीजन है सम ऑफ प्रोडक्ट तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है सम ऑफ प्रोडक्ट सम किसका इनके सब प्रोडक्ट का सम ऑफ प्रोडक्ट ऑफ मुझे बताओ कौन से दो चीजों का प्रोडक्ट हो रहा है कौन से दो आइटम का प्रोडक्ट हो रहा है एक आइटम क्या है मास मास
mass of each and every particle. और दूसरा आइटम क्या है? दूसरा आइटम ईच एंड एवरी पार्टिकल है. दूसरा आइटम क्या है? रेडियस. बैग रेडियस तो वर्ड है ही नहीं. स्क्वायर ऑफ इट्स डिस्टेंस फ्रॉम वेयर? एक्सिस ऑफ रोटेशन. एक्सिस ऑफ रोटेशन. लवली आंसर. लवली आंसर. ये खत्म हो गया. खलास. डेफिनेटली द मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज खलास. एक बार आपके सामने देन आई एम गोइंग टू आस्क कोनन कुरैशी. कोनन मैं पहले से ही नाम ले रहा हूं तुम्हारा सो दैट यू आर अलर्ट. और मैं तुम्हारा चाहता हूं अलर्ट पूरा टाइम रहे अच्छी तरह से. बराबर 9:55 को कैमरे के सामने आके बैठ जाओगी कल से. मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अ रिजिड बॉडी about a given axis of rotation is equal to the sum of product of mass of each and every particle. Sare particle aate hain na, m1 m2 m3 like that. Mass of each and every particle and square of its distance from axis of rotation. I would like to ask Ashka. उसका बोल और बराबर सेंटर ऑफ द कैमरे में तुम्हारा सिर्फ सर दिखाई देता है इतना पार्ट इसके ऊपर का पार्ट. यस सर. उसका शेख. यस सर. बोल. अरे देख के बोल चलेगा. चल बोल. हाँ सर. कैन यू रिपीट द क्वेश्चन? Define moment of inertia. I do not like this, Aska. तुम बहुत ऐसे गड़बड़ करती हो. I do not like this. Hello, Gupta. बोल. Hello, Gupta. Yes, sir. So the moment of inertia. Ha, yes, sir. The moment of inertia of a rigid body is given axis of rotation. The sum of the product. Aur kya tha? Of. पार्टिकल एंड द स्क्वायर ऑफ इट्स डिस्टेंस फ्रॉम द एक्सिस ऑफ रोटेशन. आंसर कितना बढ़िया आंसर दिया है. वेरी गुड आंसर. आई लाइक इट मच. अब सवाल उठते हैं कि क्या इसकी यूनिट होती है क्या? एनीबडी कैन टेल मी इसकी कुछ यूनिट होगी क्या? मोमेंट ऑफ इनर्शिया की यूनिट ऐसा यूनिट क्या होगी? सीटीएस यूनिट क्या होगी? ऐसा यूनिट क्या होगी? केजी मीटर स्क्वायर. दैट्स राइट. केजी मीटर ग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर. लवली. व्हाट विल बी डाइमेंशंस? L2 क्योंकि distance square, mass 1 and time 0. It doesn't depend on समय. समय पे depend नहीं करता moment of inertia. I hope that's clear. समय पे depend नहीं करता. तो ये बात खत्म हो गई. Moment of inertia. On what factors it depends? Let us understand. On what factors it depends? It depends on four factors. कोई बताएगा एक फैक्टर बताएगा? एक फैक्टर बताएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया ज्यादा कब होगा कम कब होगा ऐसा कोई दिमाग में आ रहा है? एनीवन? क्या
बोलो बोलो क्या चीज ज्यादा होगी तो एम आई ज्यादा होगा। सबसे पहला एक्सिस ऑफ रोटेशन क्यों मालूम है? सारे डिस्टेंसेस हम लोग कहां से मेजर कर रहे हैं? इसकी पोजीशन जैसे ही चेंज होगी यहाँ पे आ गई तो एमआई की वैल्यू चेंज हो जाएगी, यहाँ पे आ गई तो एमआई की पोजीशन मास ऑफ द बॉडी, अगर मास ज्यादा होगा तो एमआई भी ज्यादा होगा। शेप ऑफ द बॉडी इन व्हाट शेप यू आर अरेंजिंग द मास, वेदर रेक्टेंगुलर शेप, सर्कुलर शेप, रेक्टेंगुलर शेप, किस शेप में आप अरेंज कर रहे हो मास को। एंड नंबर फोर्थ वेरी इंपॉर्टेंट, आई फील दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास with respect to axis of rotation, mass को आपने कैसे distribute किया axis of rotation के? अगर mass को सबको pass pass पे distribute कर दिया तो mi will be less, उसी mass को दूर ले गया तो mi will be more, इसी mass को अगर pass में रख दिया तो mi will be less। जैसे मैं सबसे practical example देता हूँ, सबके घर में सीलिंग फैन है, तो सीलिंग फैन अगर देखो तो मास उसका कॉन्सेंट्रेट ये एक्सिस ऑफ रोटेशन होता है, कैसी मास पूरा का पूरा पंखे का नियर द सेंटर होता है, एमआई कम होता है पंखे का, मोमेंट ऑफ इनर्शिया एकदम कम होता है बिकॉज मास इज डिस्ट्रीब्यूटेड नियर वेरी नियर द सेंटर, तो इट इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ मास विच प्लेज इंपॉर्टेंट रोल इन डिसाइडिंग द वैल्यू ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया। चार फैक्टर आई एम गोइंग टू आस्क कौन एंड बी केयरफुल। पहला है position of axis of rotation, number 2 is mass of the body, number 3 shape of the body, and number 4 is distribution of mass with respect to axis of rotation. Vidhi Bhatt, bol charo answer. The moment of inertia depends on the shape of the body, the mass of the body, the distribution of mass with respect to axis of rotation, and the placement of the axis of the body. That is right. Position of axis of rotation. Now a very important term, which is called radius of gyration. Important term, which is called radius of gyration. Now, मैंने क्या किया मालूम है? एक बार मैंने सोचा कि यार एक काम करते हैं अपन लोग, है ना ये जो बॉडी है ना, ये बॉडी इसका एक्चुअली मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालते हैं, तो मैंने है ना हर एक पार्टिकल लिया, डिस्टेंस लिया उसका, स्क्वायर मास निकाला और धीरे धीरे हर एक पार्टिकल को ऐड करते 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 लास्ट पार्टिकल पहुंचा और मुझे आंसर मिला आई का, लेट्स से 144 दिख रहा है, यस 144 केजी मीटर स्क्वायर, यह आंसर मिल गया। फिर मैंने बोला कि चल इसकी मास कितनी है, मास ऑफ द बॉडी निकाली तो मास की 16 किलो, मास कितनी थी 16 किलो, तो मैंने बोला चलो मास 16 किलो। तो मैंने एक ऐसा सोचा कि व्हाई डोंट यू फाइंड अ डिस्टेंस के, रिमेंबर वन थिंग, मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज मास इनटू डिस्टेंस स्क्वायर, तो मैंने एक ऐसा डिस्टेंस ढूंढ लो कि दिस मास इनटू दैट पर्टिकुलर डिस्टेंस का स्क्वायर is same as the moment of inertia of the entire body. All right, तो मैंने बोला कैसे करें, कैसे करें? ये mass into this distance का square, if that equals to moment of inertia of the entire body, then that particular distance is called axis of rotation. The distance is called axis of rotation. तो मैंने क्या किया मालूम है? मैंने इसे किया 144 I equal to mass into distance square. I कितना है 144. Mass कितना है 16. Distance को मैंने k मान लिया. So k square equal to 9, k equal to 3. Then remember this 3 meter is the axis of rotation. 3 meter is the radius of gyration. Radius of gyration. So I'm telling you, radius of gyration ki definition kya hua? Pehle to formula kya hua? Anybody can tell me? If k is the radius of gyration, what is the formula of I with m? Anybody? If k is the radius of gyration, what is the formula of I with k? Formula बहुत इजी है, एम के स्क्वायर, दैट्स लवली, बहुत अच्छा आंसर। ये कोई नई आवाज थी, ये कोई नई आवाज थी और मुझे नई आवाज सुनना बहुत पसंद है।
Okay, that means new student is taking part. बहुत अच्छा. आई थिंक वैष्णवी की आवाज थी, किसकी थी मुझे समझ नहीं. किसकी आवाज थी वो? डेफिनेशन सुनो. आई एम गोइंग टू राइट ओनली वंस, देन आई एम गोइंग टू आस्क स्ट्रेट अवे. एक चीज तो नक्की है कि रेडियस ऑफ गैरिशन इज अ डिस्टेंस. रेडियस ऑफ गैरिशन ऑफ अ रिजिड बॉडी अबाउट a given axis of rotation is defined. यहाँ तक मैंने define किया ही नहीं है. define this. इसके आगे definition start होगी. इतना मुझे बताया गया. अस्का जरा जोर से. अजी कौन है? कौन है कुरेशी? इतना बोलो. radius of gyration of a rigid body about a given axis of rotation is defined as. बोल. शबनम हलकर. Konin, are you there or disappeared? Pura camera ghuma rahe ho tum to. Pura rotation chal raha hai. Rotational sir, motion. Call. Sir, call aaya hai. Call ko sab side pe rakho. Meri call bhi side pe rehte hain. Are? Are aa gayi. Kya sorry. Radius of kya hai ye? This is what I do not like. बीच में कॉल आ गया था इसलिए डिस्ट्रैक्ट हो गई थी. मुझे कौन बताएगा आपकी बात? ओम मिस्त्री इतना बोल. ओम मिस्त्री. रेडियस ऑफ गायरेशन इज अ रिजिड बॉडी अबाउट रिजिड बॉडी अबाउट अ गिवन एक्सिस ऑफ रोटेशन इज डिफाइंड एज. डिफाइंड एज डिस्टेंस. ये डिस्टेंस है बेसिकली. K इज अ डिस्टेंस बिटवीन व्हाट एंड व्हाट? बिटवीन एक्सिस ऑफ रोटेशन एंड अ पॉइंट वेयर एंटायर मास ऑफ द बॉडी कैन बी सपोज्ड टू बी कॉन्सेंट्रेटेड. So as to give same moment of inertia as that of the entire body. देखो पूरा 144 जो body का था बाद में mass into distance के measure करके उसमें 144 आया. मैं वापस बता दूँ. Don't worry. I'll explain. हमारे पास समय है. एक बार ही रिपीट कर सकूंगा मैं, ज्यादा नहीं कर सकूंगा. रेडियस ऑफ गायरेशन ऑफ अ रिजिड बॉडी अबाउट अ गिवन एक्सिस ऑफ रोटेशन इज डिफाइंड एज डिस्टेंस. इज अ डिस्टेंस बिटवीन व्हाट इज व्हाट? एक्सिस ऑफ रोटेशन एंड अ पॉइंट एट व्हिच एंटायर मास ऑफ द बॉडी कैन बी सपोज्ड टू बी कॉन्सेंट्रेटेड सच दैट और सो दैट सो एज टू गिव सेम मोमेंट ऑफ इनर्शिया एट दैट ऑफ द एंटायर बॉडी. ये डिस्टेंस ऐसा होना चाहिए कि मास इनटू दैट डिस्टेंस का स्क्वायर शुड बी इक्वल टू मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द एंटायर बॉडी. डिस्टेंस बिटवीन एक्सिस ऑफ रोटेशन एंड पॉइंट एट व्हिच द एंटायर मास ऑफ द बॉडी कैन बी सपोज टू बी कॉन्सेंट्रेटेड सो एज टू गिव द सेम मोमेंट ऑफ इनर्शिया एंड दैट ऑफ द एंटायर बॉडी. मैं नेक्स्ट टाइम मिलूंगा सबसे पहले डेफिनेशन पूछने वाला हूँ. बोलूंगा ओम मिस्त्री दागीना किसी को कौन है. एवरीबॉडी मस्ट गिव मी दिस डेफिनेशन लर्न बाय हार्ट. वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन.